हेलो मिस कंचन, ये शायरी आपके लिए है। प्लीज़ मेरी शायरी को ध्यान से सुनिएगा। कंचन जी, बड़े ही गजब की बात है ना, जो लड़कियां मिस नहीं होती हैं उन्हें भी मिस कह के बुलाना पड़ता है। कंचन जी, जिनकी आंखें भीग जाती है जिनकी आंखें भीग जाती है, बात बात पर वे कमज़ोर नहीं बल्कि दिल के सच्चे हो जाते हैं। कंचन जी, कि जिनकी आंखें भीग जाती है वे बात बात पर कमज़ोर नहीं दिल के सच्चे हो जाते हैं। दिल के